मैंने घमंड का घमंड तोड़ दिया, अब देखूंगी कैसे निकलेगा सर्वजा करके। बेटा लेकिन मेरा कलेजा तब ठंडा होगा जब वो नामुराद इस दुनिया से बेऔलाद जाएगा और मेरा पोता सारी जायदाद का वारिस बनके अपने बाप का बदला लेगा। हे भगवान मुझे पोता देना। सेठ जी जो कुछ होता है अच्छे ही के लिए होता है, और म्युनिसिपैलिटी के इलेक्शन में रखा ही क्या है, झाड़ू बनवाओ, सड़क साफ करवाओ, पानी छिड़कवाओ। ज्ञानदत्त जी राजा साहब को लोकसभा के लिए खड़ा करेंगे। बिल्कुल ठीक, पुलिस पर हुकूमत, फौज पर हुकूमत, रेल पर हुकूमत। हाँ जी, जब चाहे रेल को चालू कर दिया और जब चाहे खड़ा कर दिया। बकवास, अरे इस इलेक्शन में क्या झाक मार ली जो लोकसभा की बात कर रहे हो, डूब मरो चुल्लू भर पानी में। तुम लोगों को बातें बनाना और खाना खाने के सिवाय कुछ नहीं आता। हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, इलेक्शन में आपकी जीत होगी, अरे तुम लोगों की वजह से आज हमारी गर्दन झुक गई। राजा साहब आप सब कुछ जानते हुए भी हमें दोष दे रहे हैं। ये तो वही हुआ कि ज्ञानदत्त जी के कुम्हार पर बस नहीं चला तो गधे का कान मरोड़ रहे। कौन कुम्हार, कौन गधा? राजा साहब किसी की क्या मजाल थी जो एक वोट दीनानाथ को दे जाता। जी राम का नाम लो। लेकिन डॉक्टर भारती ने ऐसे इंजेक्शन दिए, ऐसे इंजेक्शन दिए कि हमें बेहोश होश कर दिया। क्या तुम लोगों को ये बात मालूम नहीं थी कि वो कमीना डॉक्टर ऐसी हरकत करेगा? अब चुप क्यों हो गए? अब हम तुम लोगों पर कोई चीज नहीं छोड़ेंगे, जो कुछ करना है हम खुद करेंगे। अब घबराने की कोई बात नहीं, सो जाओ आराम। भैया अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप जाओ। मगर आप लोगों को खबर किसने दी? मैंने रानी साहब, आपकी हालत देखकर मैंने बुला लिया डॉक्टर साहब को। बेला अगर हमें सही वक्त पे न बुलाती तो शायद आज माँ की आखिरी निशानी को खो बैठते। भैया भैया यहाँ से चले जाओ, भाभी इन्हें ले जाओ, अगर वो आ गए तो मुसीबत हो जाएगी। अच्छा अच्छा तुम लेटो तो सही, हम चले जाते हैं। जल्दी जाओ, डॉक्टर भारती की गाड़ी राजा साहब की हवेली पर। तोता राम जी आखिर रिश्तेदार रिश्तेदार ही होता है। बिल्कुल ठीक, सारी खुदाई एक तरफ और जोरू का भाई एक तरफ। अचानक रानी साहब की तबीयत खराब हो गई थी सरकार, मैंने फोन कर दिया डॉक्टर साहब को। तबीयत खराब हो गई थी शहर के और डॉक्टर मर गए थे जो इस पाखंडी को घर बुलाया। बेला ने गलती से नहीं बुला लिया। गलती से नहीं, तुमने जानबूझ के से बुलवाया है, ये हमारी हार का मजाक उड़ाने आया है। अब हमें यकीन हो गया हमारी हार में तुम्हारा भी हाथ है। इस कमीने की तरह तुम भी कमीनी हो, नीच हो। आप मेरा अपमान कर रहे हैं। और तुम दोनों ने मिलकर सारे शहर के सामने हमारा अपमान किया है। तुम हमारी स्त्री नहीं, दुश्मन हो, निकल जाओ यहाँ से। राजा साहब इस बेचारी का कोई कसूर नहीं। कसूर नहीं, इससे बड़ा और क्या कसूर हो सकता है कि तुम जैसे नालायक की बहन है, मुंह काला करो, चली जाओ यहाँ से। मैं कहाँ जाऊँ, ये मेरा घर है, मेरा स्वर्ग है, यही जीऊंगी यही मरूंगी, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, कहीं नहीं जाऊंगी। तो तुम नहीं जाओगी। बोलो तुम इस घर से जाती हो या हम इस दुनिया से जाएं? ये आप क्या? छोड़ दो राजा साहब, तुम खामोश रहो, छोड़ दो। नहीं नहीं, इस बार मुझे माफ कर दीजिए, मैं हमेशा के लिए भूल जाऊंगी मेरा कोई भाई भी है, मैं उसका नाम भी नहीं लूंगी।
मैं ये समझूंगी कि मैं ही सिर्फ माँ को पैदा हुई थी। पार्वती, हम बहस के आदि नहीं, तुम हमारा स्वभाव अच्छी तरह जानती हो, हम जो कहते हैं करके दिखाते हैं। राजा तुम चुप रहो। लेकिन मेरे लिए अपने सीने में सुलगती हुई नफरत की आग में मेरी बहन को न जलाइए। ऐसी हालत में तो कोई पशु पक्षी को भी घर से नहीं निकालता। ठीक कहा तुमने, ठीक कहा तुमने। तुम, तुम्हारी पत्नी और ये तुम्हारी बहन शौक से रहो इस हवेली में। नहीं नहीं, ऐसा ना कीजिए। मैं अपनी जान दे दूंगी लेकिन अपने माथे का सिंदूर नहीं मिटने दूंगी। अपने मंगल सूत्र का मंगल नहीं होने दूंगी। आप सुख से इस हवेली में रहिए। अगर आपका मन कभी कहे कि मैं निर्दोष हूँ तो मुझे बुला लीजिए, मैं आ जाऊंगी। आने की कोई जरूरत नहीं, चले जाओ यहां से। रो नहीं पार्वती, अंधेरे से उजाले का और दुखों से सुख का जन्म होता है। और चलो। सासू माँ, क्यों इल्जाम लगा रही हो पार्वती बहन पर? मेरे दुश्मन की औरत को बहन कहती है? कब से बन गई वो तेरी बहन? जब से मैं इस घर में आई, मैंने सास को माँ, जेठ को भाई और जेठानी को बहन समझा। तुम्हारी तरह दुश्मन नहीं समझा किसी को। तू मेरे दुश्मनों की तरसारी करती रहे, लेकिन मैं अपनी औलाद की औलाद से कहकर मरूंगी कि वो अपना दुश्मन है, उससे बदला जरूर लेना। भगवान मुझे पोता देना ताकि मेरे दिल के अरमान पूरे हो। मैं तुम्हारे ये अरमान कभी पूरे नहीं होने दूंगी। अरे जगना, तू कब आया? बस आ ही रहा हूँ बहन जी। अरे दूर खड़ा रहे, परछाई पड़ रही थी। अभी नहा कर आई हूँ, फिर नहाना पड़ेगा। बोल भैया कैसे हैं? तुम्हें बुलाया है बहन जी। बुलाया है? हाँ, रानी साहब अपने भाई के साथ चली गयी। अच्छा, सुनते हो? देखो देखो, जगना आया है, भैया ने बुलाया है। मैं नहाने चली गई और चुपके से खिसक भी गए। तुमसे तो तुम्हारी तस्वीरें अच्छी हैं, यही टंगी रहती हैं, कहीं नहीं जाती। जात पात पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि का होई। रामी, मेरी दुनिया में ऊंच नीच जात पात कुछ नहीं, सिर्फ तुम ही हो। चंडी ठाकुर, चंडी ठाकुर, चंडी ठाकुर की बच्ची। हाँ, ये कौन दुष्ट है? अरे अरे बाप रे, यहाँ तो छुपने के लिए भी कोई जगह नहीं है। रामी, मुझे अपने दिल में छुपा लो। बाहर निकलो मेरे ठाकुर, मैं छिपाऊंगी तुम्हें अपने दिल में। बड़ी खुशी की खबर है। क्या क्या, अपनी नाटक कंपनी के लिए कोई फाइनेंसर मिल गया? अपने बाप की सारी जागीर तो फूंक दी नाटक में, आप क्या किसी फाइनेंसर का घर फूंकोगे? भैया ने जगना को भेजा है, मुझे बुलाया है। है? बुलाया है? तो जाओ, खुशी से जाओ, खूब खाओ और हेल्थ बनाओ। तुम्हें भी बुलाया है? क्यों, गोली मारने के लिए बुलाया? नहीं नहीं, मैं नहीं जाऊंगा कहीं राजा साहब और रानी माँ के झगड़े में। बंदूक मुझ पे चल गई तो नादान तू विधवा हो जाएगी। विधवा हो मेरे दुश्मन, चलो। बाहर तांगा खड़ा है और मेरा नाटक अधूरा पड़ा है। ठीक है, आज से मैं तुम्हारे लिए मर गई। जिंदगी भर ना तुम्हारा मुंह देखूंगी ना अपना मुंह दिखाऊंगी। नहीं गंगा, गंगा में जाने दूंगा। जाने न दूंगा, न जाने दूंगा, टांगे के नीचे आके प्राण तजूंगा। मेरी जान रुक जा, ओ मेरी जान कहना मान, ना तू बन ना दान रुक जा। न मानूंगी मैं ना मानूंगी, रुकी हूँ मैं तो प्यार
रुकी रहूंगी मेरे प्राण जा तू जा ओ मेरे प्राण के ना मान ना तू बन ना दान जा तू जा करूं काम मेरा है नसीब बुरा गोरी आज तेरा सरताज हूं मैं मोह छोड़ नहीं मत भूल कहीं कोई और नहीं कविराज हूं मैं चंडीदास कहे सखी है चंडीदास कहे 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 जाने न दूंगा न जाने दूंगा टांग के नीचे आके प्राण तजूंगा मेरी जान रुक जा ओ मेरी जान कहना मान न तू बन ना दान रुक जा ओ मोरी प्यारी रामी तू मानत काहे नाही गोरी छोड़ मुझे तू कहां जात है दिख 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 दा तनिक रुक जा तनिक रुक जा तनिक रुक जा आ हे जा कभी राज तुझे ये जहान हसे तेरे नैन बसे रामी धो बनियो मोहे नाही छुओ नाही पैया पड़ो हटो दूर हटो रुकी को मैं तो पिया रुकी रहूंगी मेरे प्राण जा तू जा ओ मेरे प्राण के ना मान ना तू बन ना दान जा तू जा कभी रोएगी तू कभी गाएगी तू पछताएगी तू कहा मान मेरा कलाकार हूँ मैं मुझे जान जरा पहचान जरा अस्थान मेरा कलाकार कहे सखी है कलाकार कहे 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 क्या जाने न दूंगा न जाने दूंगा टांगे के नीचे आके प्राण तजूंगा मेरी जान रुक जा ओ मेरी जान कहना मान ना तू बन ना दान रुक जा